इस मोटर का और एक बड़ा प्रॉब्लम है, जो बेयरिंग सही है लेकिन वाइब्रेट कर रहा है, साउंड कर रहा है। किस लिए कर रहा है हम आज यही देखेंगे। पहले पूरा मोटर का जो सामने वाला हिस्सा है खोलेंगे, ऑयल चेन बेयरिंग वाला जो हिस्सा है वो खोल के देखेंगे अभी। चलो निकल गया। अभी देखेंगे इसका जो पिन है ना, पिन का जो घाट है वो बहुत बड़ा हो गया, घिस घिस के पिन भी छोटा हो गया। अभी नया वाला पिन जो है लगाएंगे, लगा के पूरा फैन जो है लगाएंगे। यही इसका प्रॉब्लम है, यही इसका सलूशन है। आप कर सकते हो ऐसे ही।